मूवीज के साउंड इफेक्ट की रियलिटी जानकर आप चौंक जाओगे। नंबर 3, मूवीज में जब भी बॉम्ब ब्लास्ट का साउंड आता है तो उसे कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 2, मूवीज में जब भी बारिश होने का या बिजली कड़कने का साउंड आता है तो उसे कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। नंबर 1, मूवीज में जब भी घोड़े दौड़ते हैं तो उनका साउंड इफेक्ट कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किया जाता है। मतलब गजब भाई गजब। वैसे आप किस एक्टर के फैन हैं, अल्लू अर्जुन या प्रभास? हमें कमेंट करके जरूर बताएं।